पहले इस मैजिक को ध्यान से देखो और सोचो क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है। नहीं। इसके लिए एक बॉल ले लिया जाता है और उसके नीचे हेयर ड्रायर नाम का एक मशीन लगा दिया जाता है। और फिर देखो नेक्स्ट मैजिक। सेकंड ट्रिक में एक बलून लेना है और उसको ऐसे फुला लो। अगर हम उसके ऊपर ऐसे बाम्बू की स्टिक टच करेंगे तो वह फूट जाएगा। और इस मैजिक ट्रिक को गौर से देखो और सोचो क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है। कमेंट में ज़रूर बताएं और ऐसी ही मज़ेदार वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।